हेलो गाइस, मैं एक ऐसा प्रोडक्ट लेके आया हूँ जो आप खुद देख सकते हो यहाँ पे। ये है VGA to HDMI, जिसके टीवी में मॉनिटर में मतलब HDMI पोर्ट है और लैपटॉप में VGA पोर्ट है। वो इसको स्क्रीन के लिए ले सकता हैगा। जी हाँ, जैसे कि इसमें VGA पोर्ट हैगा और अपनी टीवी में HDMI पोर्ट हैगा। अब क्या करें, इसलिए VGA to HDMI लीजिए गए। यही समस्या हो तो आपके पास, इससे आप स्क्रीन को कास्ट कर सकते होगे और अपने लैपटॉप की छोटी स्क्रीन को बड़ी स्क्रीन मॉनिटर में देख सकते हो। चलिए आज अभी हम अनबॉक्सिंग खाली करेंगे इसका। अगर आपने कमेंट करोगे इसका पार्ट 2 लेकर आएगा, जिसमें हम टीवी में कनेक्ट करके बताएंगे। सबसे पहले इसका स्पेसिफिकेशन देख सकते हो आप पीछे से, और ये देख सकते हो लैपटॉप में आपको VGA पोर्ट और मॉनिटर में HDMI, और हम बताएंगे इसको अनबॉक्सिंग करके। तब तक लाइक से सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे वीडियो आते रहेंगे। और ये देख सकते हो आप, इसमें आपको क्या क्या मिलता है, और कुछ नहीं है अंदर बॉक्स के अंदर भी। और यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले आपको मिलेगा VGA पोर्ट और HDMI पोर्ट मिलेगा। ये VGA पोर्ट हैगा और ये HDMI पोर्ट हैगा, जो अपनी टीवी में लगा सकते हैं HDMI पोर्ट और VGA पोर्ट अपने लैपटॉप में। इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे आपको 2 केबल मिली है। एक ऑक्स वायर रहेगी जो अपने ऑडियो अपने टीवी में ला सकते हो, और एक DC 5 वोल्ट केबल हैगी, डाटा केबल जिसको अपने बोलते हैं। ये यहाँ लगेगी DC 5 वोल्ट वाली। अब मैं लगा के बताता हूँ आपको। ये अपने यहाँ फिट हो जाएगी, जैसे आप कुछ पुश करोगे ना ऐसे फिट हो जाएगी ये, जैसे फिट हो गई। और एक ऑक्स वायर रहेगी, और इसको अपने लैपटॉप के USB में डालना है। और दूसरी ऑक्स वायर हैगी, ये अपने यहाँ पे डालिए, जिससे आवाज़ अपनी टीवी में आ सकता है या मॉनिटर में आ सकता है। इसको डालने के बाद आप ऑक्स वायर को आप यहाँ पे हेडफोन जैक के अंदर लगा दीजिए, लैपटॉप में होता है। और जैसे लगाने के बाद ये अपनी टीवी के HDMI में लगा दीजिएगा। HDMI केबल अंदर डालिएगा, टीवी में HDMI केबल डालिएगा और इसको यहाँ फिट कर दीजिएगा अपने VGA पोर्ट में लैपटॉप को। इस तरह आप कास्टिंग कर सकते हो अपने स्क्रीन, छोटी स्क्रीन से बड़ी स्क्रीन में जा सकते हो। अगर आपको इसका पार्ट 2 चाहिए तो मुझे प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, और लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए अब नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नए टॉपिक से, तब तक बाय बाय।